एक बार की बात है। एक नन्हा सा शाही था, नाम था गोलू। गोलू को फूल बहुत पसंद थे और हर सुबह वो बगीचे में जाकर खुशबू सूंघता। लेकिन उस दिन जैसे ही उसने एक बड़ा गुलाबी फूल सूंघा, छींक! अरे बाप रे! गोलू को जोरदार छींक आ गई और वो पीछे लुढ़कता चला गया, धप! झाड़ियों में गिरा। उधर से झब्बू बंदर आया, बोला, गोलू भैया, फूल सूंघ रहे थे या पतंग उड़ा रहे थे? गोलू हंस पड़ा, मुझे लगता है ये फूल ही मुझे सूंघ गया। फिर दोनों ने मिलकर एक छोटा मास्क बनाया ताकि अगली बार फूल सूंघते समय छींक ना आए। सीख: हर छोटी दिक्कत का हल हंसी और दोस्ती से निकाला जा सकता है।